तो गाइस आज देखने जा रहे हैं लड़कियों की डार्क मीम। तो अपने अंदर का शैतान जगा लो और ध्यान से देखना वीडियो। भाई मैंने WWE की फाइट देखी है, KFC की फाइट देखी है, पर ये पॉम पॉम वाली फाइट पहली बार देख रहा हूँ। ये भैया ने मुझे डेमो दिया मसाजर का। इट्स सो गुड। आई एम रियली थिंकिंग ऑफ बाइंग दिस प्रोडक्ट इज अमेजिंग। दिस इज द बेस्ट। जूस पिला दो मौसम्बी का। भाई डेमो तो पता नहीं, पर भैया पूरे मजे ले रहे हैं, आगे से भी और पीछे से भी। देखना मसाज करते करते कहीं अंदर न घुसा दे। वैसे लौंडों के लिए कोई मसाजर नहीं है क्या? जेब तो बन नहीं रही है, मसाजर से ही काम हो जाए।